हेलो फ्रेंड्स, मैं पल्लवी कुमारी आपका मेरे चैनल पर स्वागत है। आज हम बनाएंगे गुजिया। जो कल तीज का त्योहार है, तो आज हम आपको गुजिया बनाने के लिए सिखाएंगे। चलिए उसकी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। मैंने 250 ग्राम आटा लिया है, मैदा, जो मैंने पहले से ही गूंद के रख लिया है। इसमें थोड़ा सा मैंने घी का इस्तेमाल किया है। आप जो भी चीज इस्तेमाल करते हैं त्योहार में आप कर सकते हैं। मैंने इस आटे में मैदा का आटा में थोड़ा सा घी डाला है और उसे सॉफ्ट गूंद कर रख लिया है। देख सकते हैं आप कितनी सॉफ्ट है। मैंने 200 ग्राम सूजी लिया है, देख सकते हैं। इसे मैं लाल कर भूनूंगी। ये ब्राउन कलर जब तक हो जाएगा, इसे तब तक मुझे भूनना है। गैस का फ्लेम थोड़ा मीडियम साइज में रहेगा। देखिए ये ब्राउन हो गया है। मैंने घी का इस्तेमाल पहले इसलिए नहीं किया क्योंकि ये कढ़ाई में चिपकने लगता है, इसलिए अब मैं इसमें घी का इस्तेमाल करूंगी। देख सकते हैं आप जितना घी का आवश्यकता होगा इसमें, ये इसमें बढ़िया से मिल जाए। देखिए मैंने घी मिलाकर इसको कर लिया है। अब इसमें मैं 200 ग्राम चीनी ऐड करूंगी और जो मैंने ड्राई फ्रूट्स कट करके रखा है ये भी मैं डाल दूंगी। अब इसे मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूंगी। देखिए ये अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब मैंने जो पहले से आटा, अब मैं छोटा छोटा लोई कर लूंगी। देखिए इस तरह छोटी लोई करना है। अब मैं इसे बेल लूंगी। छोटा गोल लोई और छोटा बेलना है। देखिए इस तरह से ये हो गया। अब इसमें मैं 1 से 1.5 चम्मच तक डाल ली हूँ। अब इसके किनारा में थोड़ा सा पानी लगाना है, जिससे मैं इसे हाथ के सहारे मोड़ सकूं। देखिए इस तरह से ये हो गया। अब साइड से हमें इसे मोड़ते जाना है। देखा ये तैयार हो गया है। अब मैं फिर से एक और आपको करके दिखा देती हूँ। मैंने छोटा सा लोई लिया है, देख लीजिए। अब मैं इसे बेल लूंगी। इस तरह से आपको बेलना है। अब इसमें मैं 1 से 1.5 चम्मच डाल लूंगी। फिर साइड में पानी लगा दूंगी। फिर इसे इस तरह से करूंगी और इसे मोड़ूंगी। देखिए अब इसे मैं छानूंगी। अब मैं इसमें डाल दूंगी। मैंने सारे को घी में डाल दिया है। अब इसे अच्छे से लाल करने तक छानूंगी। सभी लोग कल के दिन तीज पर बनाते हैं। आप इसमें खोआ भी ऐड कर सकते हैं। इसके जो मैंने ग्रेवी बनाया था, क्योंकि मेरे यहाँ लॉकडाउन चल रहा है तो मुझे खोवा तो मिला नहीं। आप
खोआ भी यूज कर सकते हैं। ये देखिए मेरा गुजिया तैयार हो गया है। अब इसे मैं निकाल लेती हूँ। देखिए मैंने इसे प्लेट पे निकाल लिया है। मेरा गुजिया तैयार हो गया है। आप भी इसे तीज के मौके पे बनाएं, क्योंकि तीज पर सभी लोग बनाते हैं। जिनके यहाँ बनता है वो जरूर बनाते हैं। देखिए मेरा गुजिया तैयार हो गया। आपको कैसा लगा मेरा रेसिपी, आप हमें कमेंट कर जरूर बताएं और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। इसे ट्राई जरूर करें और बनाएं। मेरी रेसिपी वीडियो देखने के लिए वेरी वेरी थैंक यू। प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट सेक्शन में जरूर लिखकर बताएं मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी। बाय, थैंक यू।